morning, students. Today we discuss about the laws of refraction. In last class, we have discussed about the refraction of light. What is the refraction of light? Well, light rays move from one medium to another medium. Then it deviates from its path. It bends towards the normal or away from the normal. According to our, well, light ray moves from rare to denser, or when does light ray moves from denser to rare medium. Okay, so refraction has two cases, case one or case two. In case one, light moves from rare to denser. In this case, light ray refracts towards the normal. This is the angle of incidence and this is angle of refraction. When light ray is moving rare to denser, the light ray bends towards the normal. Okay, but in case two, when light ray moves from denser to rare medium, in this case light ray bends away from the normal. ये क्या हो जाएगा? Normal से दूर चला जाएगा, ठीक है? In this case, angle of incidence is less than angle of refraction. Okay? So let's start the laws of refraction. As like refraction has also two law. The first law is same as the reflection. Okay, what is first law? First law state that the incident ray, refracted ray and normal all lie in same plane at the point of incidence. Okay, the incident ray, this is our incident ray, this is normal, and this is refracted ray. What does first law sustain? The incident ray, the refracted ray, and the normal at the point of incidence. Normal at the point of incidence perpendicular to the surface all lie in same plane. All lie in same plane. So just write about the first law of refraction. The incident ray, comma, the refracted ray, and the normal at the point of incidence perpendicular to the surface all lie in the same plane. ठीक है, ये मेरा क्या है? फर्स्ट लॉ. ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, फिर हम लोग सेकेंड लॉ पढ़ेंगे. नाउ सेकेंड लॉ. ठीक है, सेकेंड लॉ में रिफ्लेक्शन में क्या हुआ था? इन रिफ्लेक्शन द सेकेंड लॉ स्टेट दैट द एंगल ऑफ इंसिडेंस इज ऑलवेज इक्वल टू द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. ठीक है, बट रिफ्लेक्शन में क्या हो रहा है? रिफ्लेक्शन में एंगल ऑफ इंसिडेंस केस वन में क्या हो रहा है? एंगल ऑफ इंसिडेंस इज ग्रेटर दैट एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. और केस टू में क्या हो रहा है? केस टू में देख सकते हैं आप लोग, एंगल ऑफ इंसिडेंस इज लेस देन
एंगल ऑफ इंसिडेंस इज लेस देन एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है, केस वन में एंगल ऑफ इंसिडेंस ज्यादा है और केस टू में एंगल ऑफ इंसिडेंस कम है, यानी हम कह सकते हैं दोनों केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस इज नॉट इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है, रिफ्लेक्शन में क्या हो रहा है, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दोनों आपस में इक्वल नहीं है। तो इसके लिए साइंटिस्ट जो है स्नेल, ठीक है, उन्होंने एक लॉ दिया है, इसका नाम है स्नेल्स लॉ। तो क्या लिखेंगे सेकंड लॉ में, द एंगल ऑफ इंसिडेंस and the angle of reflection satisfies an equation, कौन सा equation satisfy करता है, sine I अपॉन साइन आर। ठीक है, इंसिडेंस एंगल का साइन लिखेंगे, इंसिडेंस एंगल का साइन अपॉन रिफ्रैक्टेड एंगल का साइन। ठीक है, यहाँ पर सिर्फ साइन थीटा का वैल्यूज हो रहा है, कॉस थीटा का यूज नहीं हो रहा है। साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस, साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इज इक्वल टू, ठीक है, हमारा जो मीडियम है उसका रिफ्रैक्टिवनेस, ये फर्स्ट मीडियम है तो इसका रिफ्रैक्टिवनेस n1 होता है और सेकंड मीडियम है उसका रिफ्रैक्टिवनेस क्या होता है n2। तो यहां पर n1 बाय n2 नहीं लिखना है, आपको लिखना है n2 बाय n1। ठीक है, इस लॉ को हम लोग बोलते हैं, इस लॉ को हम लोग बोलते हैं स्नेल्स लॉ। इस लॉ को क्या बोलते हैं, स्नेल्स लॉ। ठीक है, पहले इसको नोट कर लीजिए, फिर उसके बाद इसको हम न्यूमेरिकल से और आसानी से समझेंगे। ठीक है, now we understand the laws of reflection with the help of some simple example, some simple numerical problems. Before starting the numerical problem, we must aware from the sine value 0 to 90. So here we write the sine theta value 0 to 90. 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 90 degree. ठीक है? सारा value chat में आप लोग बताइए. 1, 2, 3, 4, 5. कितना होता है जल्दी से आप लोग चैट में बताइए। साइन थीटा का वैल्यू, ठीक है, एक साथ कमेंट करिए, एक साथ चैट में लिखना है अपना आंसर, एक बार में लिखिएगा अलग अलग करके नहीं। ठीक है, जीरो पर कितना, 30 पे कितना, 45, 60, 90 पे कितना, कितने लोग को ये याद है, हम लोग इसको चेक करेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन, ए लाइट रे enters in a medium of refractive index root 2 from air if angle of incidence is 45 degree, then find angle of refraction. ठीक है, अब इस क्वेश्चन को हमको क्या करना है, सॉल्व करना है, तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्या लिखते हैं, गिवन
डाटा। ठीक, अगर आप फिगर बनाते हैं किसी भी प्रॉब्लम में, अगर आप फिगर बनाते हैं तो मेरा आधा क्वेश्चन वहीं पर सॉल्व हो जाएगा। एक लाइट ये है जो एंटर्स किया, ठीक है, कितना रिफ्लेक्टिवनेस में, रूट टू वाले में, कहां से, एयर से, यानी एलेवन क्या हो जाएगा वन, एयर का रिफ्लेक्टिवनेस का था वन, यहां से एंटर किया, ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना दिया हुआ है 45 डिग्री, और हमें क्या निकालना है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अब यहां पर देखिए लाइट ये एयर से एंटर कर रहा है, एक रिफ्लेक्टिवनेस जिसका, एक मीडियम में जिसका रिफ्लेक्टिवनेस कितना है, रूट टू, यानी आप लोग बताइए जल्दी से, ये रेयर से डेंसर में जा रहा है कि डेंसर से रेयर में जा रहा है, जल्दी बताइए। ठीक है, तो ये क्या आ रहा है, आप देख सकते हैं इसका रिफ्लेक्टिवनेस कितना है 1, रूट टू का वैल्यू कितना होता है 1.4, इसका रिफ्लेक्टिवनेस क्या ज्यादा है, तो क्या हो रहा है, रेयर से डेंसर। ठीक है, लेयर से कहां जा रही है, डेंसर में जा रही है, तो ये जो वैल्यू का एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन वो क्या होगा, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो होगा, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो होगा वो एंगल ऑफ इंसिडेंस से क्या होगा, कम होगा। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो गिवन डाटा में क्या देखेंगे, N1 एयर का कितना होता है 1, N2 किस मीडियम में एंटर किया, रूट 2 वाले मीडियम में, ये हो गया रूट 2। ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना दिया हुआ है 45 डिग्री, हमें क्या निकालना है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है, अब इस वैल्यू को निकालने के लिए हम कौन सा इक्वेशन सॉल्व करेंगे, हम लोग स्नेल्स लॉ के इक्वेशन को यूज करेंगे। ठीक है, तो यहां पर से साइन आई का वैल्यू क्या होगा, साइन आई का वैल्यू क्या होगा, साइन आई इज इक्वल टू साइन 45 डिग्री, साइन 45 डिग्री का वैल्यू होता है, इसका वैल्यू लिखिए 0 डिग्री पर 0, 30 डिग्री पर 1/2, 45 डिग्री पर 1/√2, 60 डिग्री पर 3/2, 90 डिग्री पर कितना होता है 1। साइन 45 डिग्री का वैल्यू कितना आ रहा है, यहाँ से साइन 45 डिग्री का वैल्यू आ रहा है 1/√2। ठीक, हमको क्या यूज करना है, स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ क्या कहता है, साइन आई अपॉन साइन आर इज इक्वल टू N2/N1। ठीक है, अब इसको हम अगर सिंप्लीफाई करके लिखना चाहे तो इसको लिख सकते हैं N1 इंटू साइन आई इज इक्वल टू N2 इंटू साइन आर। ठीक है, N1 को यहां पर भेज दिए तो क्या हो जाएगा, N1 हो जाएगा यहां पर साइन आई, और N2 क्या भेज दिए तो N2 क्या हो जाएगा, साइन आर। ठीक, N1 इंटू साइन आई इक्वल टू N2 इंटू साइन आर, N1 कितना है 1, ठीक है, N1 का वैल्यू कितना है 1, साइन आई का वैल्यू कितना है 1/√2, N2 का वैल्यू कितना है, N2 का वैल्यू है √2 इंटू साइन आर। ठीक है, हमें क्या निकला, साइन आर रूट टू को अगर इधर भेजेंगे तो डिवाइड में होगा कि मल्टीप्लाई में, ठीक है, यहाँ पर मल्टीप्लाई है तो इधर जाएगा तो क्या होगा, डिवाइड में, क्या लिख सकते हैं, साइन आर का वैल्यू 1/√2 इंटू रूट टू, इधर आ गया तो ये भी क्या जाएगा 1/√2, 1/√2 इंटू 1/√2 इससे इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा 1/2 के इक्वल। ठीक है, तो साइन आर का वैल्यू 1/2, यानी कि साइन थीटा का वैल्यू कितना है 1/2, तो थीटा का किस वैल्यू के लिए 1/2 होता है, देखिए साइन आर यानी साइन थीटा का वैल्यू 1/2 है किसके लिए, तो यहां पर चेक करिए किस किसके लिए है, 1/2 किसके लिए है, साइन थीटा का वैल्यू 1/2 किसके लिए है, जब थीटा कितना होगा 30 डिग्री, यानी हम यहां पर कह सकते हैं आर का वैल्यू अगर 30 डिग्री होगा, आर का वैल्यू कितना होगा अगर 30 डिग्री, तो थीटा अगर मेरा साइन आर का वैल्यू 30 डिग्री, तो साइन आर का वैल्यू कितना होगा 1/2, जब हम लिख सकते हैं एंगल आर इज इक्वल टू 30 डिग्री। ठीक है, ठीक है, जल्दी से बताइए ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया है कि नहीं आया, अगर समझ में आया है तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, इसको नोट कर लीजिए। इन दिस केस लाइट रे मूव फ्रॉम रेयर मीडियम टू डेंसर मीडियम, इन द सेकंड क्वेश्चन
we will solve a question based on when light is moved from tension medium to rear medium. Just check out this question. ठीक है, इस क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे? A light rays moves from a medium of n1 is equal to root 3 और n2 is equal to root 2. ठीक है, root 3 का वैल्यू होता है 1.7 और root 2 का वैल्यू होता है 1.4. तो ये हमारा क्या है? टेंशन और ये मेरा क्या है? रियर. ठीक है, हमारा जो टेंशन से रियर में क्या कर रहा है? लाइट रे मूव कर रहा है. ठीक है, अब यहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस दिया हुआ आपका 45 डिग्री. एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या दिया हुआ है? 45 डिग्री. तो हमें निकालना है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. जब हम जानते हैं लाइट रिमूव करता है डेंसर से रेयर, लाइट रिमूव करता है डेंसर से रेयर, तो ये क्या होती है? अवे फ्रॉम द नॉर्मल. अवे फ्रॉम द नॉर्मल यानी यहां पर जो रिफ्लेक्शन का फायदा होगा वो क्या होगा? 45 डिग्री से ज्यादा होगा. इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं. सबसे पहले क्या लिखेंगे? गिवन डाटा n1 इज इक्वल टू रूट 3, n2 इज इक्वल टू रूट 2, एंगल I इज इक्वल टू 45 डिग्री. हियर वी राइट sin I इज इक्वल टू 1/√2. ठीक है, sin 45 डिग्री 1/√2. ठीक, क्या निकालना? एंगल R From Snell's law. ठीक है, हमें क्या लिखना है? Snell's law का सिंपलीफाइड क्या होता है? n1 into sin I is equal to n2 into sin R. n1 का वैल्यू कितना है? रूट 3. sin I का वैल्यू कितना है? 1/√2 is equal to n2. n2 का वैल्यू रूट 2 into sin R. ठीक है, हमें क्या निकालना है? sin R. तो क्या करें? root 2 को हम inside भेज देंगे तो क्या लगा? root 3 by root 2 into 1/√2. ठीक, is equal to sin R. ठीक है, अब देखिए root 2 into root 2 क्या लगा? 2. root 3 by 2 यहां पर क्या होगा? sin R is equal to root 3. अब देखिए R का किस वैल्यू के लिए? साइन R कितना है? रूट 3 बाय 2. तो थीटा में देखना है रूट 3 बाय 2 यहां पर है, तो R का कितना वैल्यू हो जाएगा? R का वैल्यू हो जाएगा 60. तो हम लिख सकते हैं साइन 60 डिग्री इज इक्वल टू रूट 3 बाय 2. R कितना हो जाएगा? यहां पर लिख सकते हैं एंगल R इज इक्वल टू 60 डिग्री. ठीक है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इस केस में कितना है? 60 डिग्री. पहले वाले केस में कितना आता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन? 30 डिग्री. ठीक है, तो जल्दी से इसको नोट कर लीजिए और होमवर्क में आपको दो क्वेश्चन आपको हम देते हैं, उसको ट्राई करेगा कि आप लोग सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे. ठीक है, जल्दी से बताइए समझ में आया कि नहीं आया.